भाई साहब गाड़ी पीछे करें। अरे उस्ताद, ये इंजन में से कैसी घंटियां बज रही हैं? लगता है इंजन में कुछ गड़बड़ है, मैं देख लेता हूँ। उस्ताद, नई गाड़ी है, सिर्फ ब्रेक टाइट करने को कहा था, ये इंजन में कैसे गड़बड़ हो गई? अरे भाई ये मशीनरी है, कभी भी कुछ भी हो सकता है। 2 मिनट दे, मैं अभी चेक कर लेता हूँ। देख जल्दी।